6 बजे मिल जाएंगे। उसकी अपील नहीं है उसका। यस सर, दिस इज माय थर्ड अटेम्प्ट। ओके, 6 बजे पहुंच जाए। नो सर, वही में दस छोड़ा था। लुक्स लाइक इट इज यू। ओके, अपील नहीं है उसको। व्हाट इज IIP? इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की बेंचमार्क और वी कैन से स्टैंडर्ड टू मेजर दी इंडस्ट्रियल एक्टिविटी इन द इकोनॉमी। इट मेजर्स द ओवरऑल इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इन द इकोनॉमी। सो इट इज मूविंग, दैट इट्स अ गुड टाइम दैट इंडस्ट्री इज मूविंग। एंड नेम सम इंडस्ट्रीज। यस सर, वन इज इलेक्ट्रिसिटी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इंडेक्स इज ऑल्सो कैप्चर्ड इन इट। देन प्राइमरी आर्टिकल सीमेंट इज ऑल्सो इंक्लूडेड। यस सर, all the core industries are included. Core industries I think have around 38% of weight in index of industrial production. What are the problems which BHEL is facing these days? Sir, actually two problems BHEL is facing. One is related to coal linkage problem. Due to coal linkage problem, lots of projects of BHEL get disturbed due to coal linkage. How? Sir, actually, after the BHEL was unable to supply the orders faced by NTPC. Sir, that's why NTPC has switched over to some other company. Sir, there are some problems in the execution also, but mostly the projects are get stuck due to the environmental clearance, land acquisition problems and other coal linkages problems. See, that is the problem of the manufacturing company, na? You are only producing the turbines, generators, right, transformers, which will be ultimately utilized by NTPC, NHPC, etc. Right. So why you are saying that so how the coal linkages problem were there with BHEL? Sir, actually, our customers, when we place the order for thermal power and all, so when we, our customers place, BHEL's customers place some kind of orders for thermal plants and EPC contracts, then there should be a coal linkage to move that thermal plant in the running. So when the Supreme Court order came cancelling the mining leases of coal mines allocated by the earlier UPA government, then these projects get stuck due to the problems of coal. So when thermal power is mainly dependent on coal, so if that particular raw material is not there to move, that was not the problem. Actually, BHEL was well established in the field of manufacturing units of 250 megawatts. Multiple of 250 megawatt, what NTPC was doing earlier. But suddenly NTPC has shifted to 800 megawatt of units, multiple of 800 megawatt. And that's why some other companies have grabbed the opportunity. Sir, this is also a reason, but sir, as far as I know, that BHEL is now moving towards that particular capacity also. BHEL is now, I'm not able to recollect the name of the project, but BHEL is now executing a project which is more than 800 megawatt. Project is now, it is executing that particular project. We are working in account section. Sir, you are an account officer. Sir, I resigned last year. You resigned last year. Yes, sir. What you are doing now? Sir, I am just preparing for this exam. You are preparing, you have left BHEL just to prepare for this exam. Yes, sir, actually I have worked there for almost 5 years, 4 months short of 5 years, but I have appeared in this exam 2 times before, but I was not able to go through it, so I thought that it is better that I should. You might have taken the leave also from the BHEL. Why to resign? Actually, that was not possible in my profile because there was a shortage of finance professionals in that company, so that was not the option available to me. You might not have done it. Yes, actually, BHEL had not made any kind of recruitment for finance professionals since last 5 years. So there are shortages of finance professionals, so they would not allow it. Okay.
जी आपने लैंग्वेज अपनी एग्जामिनेशन का इंग्लिश लिखा है, लैंग्वेज का मीडियम आप इंटरव्यू हिंदी लिखा है. एक्चुअली सर आई डन माय स्कूलिंग इन हिंदी मीडियम, देयर आफ्टर आई शिफ्टेड टू इंग्लिश एंड आई डिड माय सीए एंड ग्रेजुएशन in English language, so I was pretty comfortable in writing English, English and understanding, but I was not that much comfortable in speaking English. Good study. It could be a good reason to study. And you write poems in Hindi. Can you recite your best poem, just put the line, then tell us what exactly it means. है जोश तो कुछ करके दिखा, है शर्म तो ना सर को झुका, इस गणतंत्र पर तू खाए कसम, उन्नति की राह पर तो तेरा हर एक कदम, रुक नहीं है सकता तू, रुक नहीं है सकता तू, यो सर एक्चुअली दैट पोएम वाज रिटन बाय मी ड्यूरिंग दिस लास्ट रिपब्लिक डे. It was written by me to motivate myself. Hindi में बोलो, हम हिंदी में पूछेंगे. अगर आपका इंटरव्यू हिंदी में है तो हिंदी में हिंदी में लेंगे आपका इंटरव्यू. आपको ज़्यादा कंफर्टेबल हिंदी में रहेगा. आपको प्रैक्टिस करना चाहिए हिंदी में. सर एक्चुअली मैंने जो पोएम गणतंत्र दिवस पे लिखी थी 26 जनवरी के उसमें, और सर मेरा जो लिखने का प्रयोजन होता है वो सिर्फ और सिर्फ अपने आप को मोटिवेट करने का होता है. इसका मतलब बताइए फिर, हम उसके मतलब नहीं क्या लिखा. सर इसका मतलब ये है कि मुझे किसी भी कंडीशन में कोई भी परेशानी मेरे सामने आएगी तो मुझे उससे नहीं घबराना है, मुझे अपने जो लक्ष्य है उसकी तरफ बढ़ते जाना है, मुझे अपने देश को देखना है, अपना गणतंत्र दिवस है उस पर मुझे ये कसम खानी है, इस गणतंत्र पर तू खाए कसम, उन्नति की राह पर हो तेरा हर एक कदम. तो सर ये मैं अपने आप को एक तरीके से मोटिवेशन के लिए कविता बनाई. राजस्थान ना, राजस्थान के जो तीन मेन प्रॉब्लम बता सकते हैं आप. यस सर, राजस्थान के जो तीन मेन प्रॉब्लम्स हैं, जो सबसे पहली प्रॉब्लम जो मेजर प्रॉब्लम है वो है सर राजस्थान की सोशल इंडेक्सेज. सर राजस्थान की सोशल इंडेक्सेज ऑल इंडिया एवरेज से अगर हम उसको कंपेयर करें तो सर काफ़ी वीक हैं. अगर हम IMR की बात करें हैं या MMR की बात करें या सेक्स रेशो की बात करें, एजुकेशन पैरामीटर्स की बात करें, वुमेन एम्पावरमेंट की बात करें, तो सर इन सारे पैरामीटर्स में राजस्थान का जो नेशनल एवरेज से वीक परफॉर्मेंस है. सर इसके अलावा सेकेंड प्रॉब्लम जो राजस्थान की है वो वाटर की प्रॉब्लम है. सर राजस्थान नॉर्थ वेस्ट पोर्शन में है इंडिया के, और सर अराउंड 60% पार्ट राजस्थान का डेजर्ट है. तो सर उस कारण से मानसून प्रॉपर नहीं होता है, और जो राजस्थान की एग्रीकल्चर है वो पूरी तरीके से रैनफेड है. तो सर उसके कारण प्रॉब्लम है वाटर की. एंड देन थर्ड प्रॉब्लम है सर, राजस्थान में इस वाटर की प्रॉब्लम के कारण ही इंडस्ट्री ढंग से डेवलप नहीं हो पाई है. सर हमारा इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन आज भी ऑल ओवर इंडिया से कंपेयर करेंगे उससे काफ़ी कम है. तो तीन है आपके हिसाब से, एक तो इंडस्ट्री खराब है, दूसरे वाटर एंड तीसरे सोशल इशूज. सोशल इशूज, आपको इतना बड़ा डिजर्ट है तो डिजर्ट को अगर आप एज ए प्लानर इस्तेमाल करना चाहें फॉर डेवलपमेंट क्या कर सकते. सर डेजर्ट को यूज़ करने के लिए सर हम दो तीन मेजर स्टेप्स हैं वो ले सकते हैं. सर जैसे डेजर्ट के लिए सर हमारे पास सबसे बड़ा स्कोप जो है वो टूरिज्म है. टूरिज्म राजस्थान में डेजर्ट में सबसे अच्छे ढंग से डेवलप किया जा सकता है. सर इसके अलावा डेजर्ट में सर अभी हमें रिसेंटली वहाँ पर ऑयल नेचुरल गैस की डिस्कवरी हुई है सर, उसे भी काफ़ी हद तक प्रॉस्पेक्टिव देन सर हमें इससे रिलेटेड जो ऑयल से रिलेटेड इंडस्ट्रीज हैं उनको डेवलप करने की कोशिश करनी चाहिए. जैसे सर बट सर वो हमें शॉर्ट आउट उस जैसे हमारे यहाँ पर इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट है सर, उसके थ्रू काफ़ी हद तक बाड़मेर बीकानेर और जैसलमेर में वाटर की प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया गया है. तो सर उस बेसिस पर अगर हम बाड़मेर में रिफाइनरी जैसे HPCL के साथ में राजस्थान गवर्नमेंट का वर्क चल रहा है अगर वो हो सकता है तो वो काफ़ी अच्छा होगा. सर इसके अलावा डेजर्ट में अभी गवर्नमेंट ने ड्राईलैंड पोर्ट बनाने का एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिसीजन लिया है जालोर के पास में. सर अगर वो होता है तो वो भी काफ़ी अच्छा इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन को इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को प्रमोट करेगा. सर डेजर्ट को ग्रीन करने का भी तो कोई प्रोजेक्ट हो सकता है. सर
सोलर एनर्जी टाइप करने का हो सकता है? सर बिल्कुल सर, सोलर में राजस्थान गवर्नमेंट बहुत ही काफ़ी अच्छा काम कर रही है, और इसके लिए सर सोलर में हमारे लिए अभी गवर्नमेंट की रिपोर्ट थी जिसके द्वारा ये एस्टिमेट किया गया था कि राजस्थान में 140 गीगावाट सोलर एनर्जी का पोटेंशियल है। सर हम उसे एक्सप्लॉइट भी कर रहे हैं अभी सोलर को, और राजस्थान इज दी ओनली स्टेट जहाँ पर अभी मैक्सिमम सोलर एनर्जी का इंस्टॉलेशन है, अराउंड सर 1500 मेगावाट का। राजस्थान फाइनल स्टेट है अभी सोलर एनर्जी। स्टिल हैव मोर कंप्लीट द एंटायर नॉर्थ इंडिया, बट यू कांट डू लेकिन इसको गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट के तौर पर नहीं कर पाएंगे, आपको इतना पैसे नहीं मिलेगा सर। वो जब तक आप प्राइवेट को नहीं देंगे तब तक ये नहीं चलेगा। सर राजस्थान गवर्नमेंट ने स्टेट की राजस्थान स्टेट सोलर पॉलिसी अनाउंस की है सर, उसके ये उसमें जो मेन इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो राजस्थान गवर्नमेंट ने दिया है वो पीपीपी प्रोजेक्ट्स ही दिया है सर। एक्चुअली प्राइवेट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट सोलर के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि स्टार्टिंग में जो कॉस्ट है सोलर को इंस्टॉल करने की वो काफ़ी ज़्यादा है, तो सर उसके लिए राजस्थान की सोलर पॉलिसी में स्टेप्स लिए हैं। तो राजस्थान के बारे में बताइए, कौन सी खास बातें हैं आपका जो करौली जो जिला है उसकी क्या कोई खास बात है? सर करौली में रिलीजियस टूरिज्म के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है सर करौली, क्योंकि करौली में केला देवी का टेंपल है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस है राजस्थान के जो रहने वाले निवासी हैं उनके लिए। करौली डिस्ट्रिक्ट के कौन सा नजदीक कौन सा डिस्ट्रिक्ट है दूसरा? सर सवाई माधोपुर। सवाई माधोपुर, तो सर सवाई माधोपुर के बारे में बताना है? नहीं, टूरिज्म से रिलेटेड बात है, तो इसी करौली डिस्ट्रिक्ट इज वेल कनेक्टेड विद ट्रांसपोर्ट सर। रेल ट्रांसपोर्ट से कनेक्टिविटी अभी है उसकी, दिल्ली से भी कनेक्टिविटी है, बट सर इतना ज़्यादा डायरेक्टली अगर आप डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से कनेक्ट होना की बात करेंगे तो वो नहीं है, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से बिल्कुल भी कनेक्टिविटी नहीं है। करौली के जो छोटे जो तहसील्स हैं, जैसे वहाँ पर एक हिंडौन तहसील है, अगर उसकी बात करें तो वहाँ पर रेल कनेक्टिविटी आपको दिल्ली से मिल जाएगी, बट डायरेक्टली करौली के हेडक्वार्टर की रेल कनेक्टिविटी नहीं। What is your education status in your district or only specifically? Sir, I'm not exactly aware about this. Because you are living in Delhi itself, I think, for a long time. For the last 5 years, I'm... Have you come to Delhi? Yes, sir. What is the major problem of Delhi air pollution? What do you think that the major contribution of which factor is that to pollute the air in Delhi? Sir, around 20% contribution is of vehicle pollution. So, major, agar pollution dekha jaye, to vehicle pollution hi hai, sir, 20%. What is the remedy to get rid of this vehicle pollution? Sir, hame apne public transport ko strong karna hoga. Isse hi long term mein relief mil sakta hai. जैसे अगर हम एग्जांपल दें दिल्ली मेट्रो का, तो दिल्ली मेट्रो ने काफ़ी हद तक दिल्ली की रोड्स पे कंजेशन को कम किया है, लेकिन सर इसके बाद भी अभी भी ट्रैफिक में कंजेशन प्रॉब्लम्स हैं। इसके अलावा सर हमें ट्रैफिक को स्ट्रीमलाइन करना होगा। अगर रोड्स पे ट्रैफिक ज़्यादा जाम रहता है, व्हीकल ज़्यादा टाइम तक रोड पर रहते हैं, तो वो नॉर्मल देन यूजुअल जो भी पॉल्यूशन होगा उससे ज़्यादा पॉल्यूशन वो इंक्रीज करते हैं रोड्स पे। सर इसके अलावा कंस्ट्रक्शन सेक्टर इज अनदर प्रॉब्लम इन दिल्ली। कंस्ट्रक्शन जो डस्ट है उसके कारण भी पॉल्यूशन का लेवल काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलावा सर नेबरिंग स्टेट्स में जो क्रॉप बर्निंग के इश्यूज हैं पंजाब हरियाणा राजस्थान में, सर उससे भी दिल्ली को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। हाउ डू असेस द लैंड ऑर्डर प्रॉब्लम इन दिल्ली? लैंड ऑर्डर सिचुएशन इज अंडर कंट्रोल, नॉट अंडर कंट्रोल और इन बिटवीन? सर दिल्ली केंद्र शासित राज्य है, तो सर वहाँ की कुछ लिमिटेशंस हैं कि जो दिल्ली पुलिस है वो डायरेक्टली होम मिनिस्ट्री के अंडर में वर्क करती है, तो सर मेरे अकॉर्डिंगली दिल्ली की लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम है उसमें एज सच कोई इशू नहीं है,
सर लेकिन कहीं पर कुछ एक इंस्टेंसेज ऐसे हुए हैं जो प्रीवियसली जो कई बार इंडिकेट करते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम्स हैं दिल्ली में, तो सर लेकिन वो किसी भी सिस्टम में इतनी प्रॉब्लम्स तो होंगी, हमें जरूरी है कि हम उन प्रॉब्लम्स को दूर करें। डू थिंक कि अगर ये लॉ एंड ऑर्डर फ्रॉम दिल्ली पुलिस को अगर सीएम के अंदर रिलीज है तो इसमें कोई प्रॉब्लम होगा या नहीं होगा? सर प्रैक्टिकली मेरे हिसाब से वो फिजिबल ऑप्शन नहीं है, क्योंकि दिल्ली में सर पार्लियामेंट है, दिल्ली में सारी फॉरेन एम्बेसीज हैं, दिल्ली में नेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस के, तो सर वो प्रॉब्लम थोड़ी सी रहेंगी अगर स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में दिल्ली पुलिस होगी तो। तो सर उसके लिए मुझे नहीं लगता डायरेक्टली दिल्ली पुलिस को दिल्ली गवर्नमेंट को अंडर में देने से कोई सॉल्यूशन निकल पाएगा। इसके लिए ज़रूरी है कि सेंट्रल गवर्नमेंट, दिल्ली गवर्नमेंट एंड एलजी दोनों मिलकर, तीनों मिलकर अपने साथ में उस चीज़ को कोऑर्डिनेट करें तो उससे ज़्यादा बेटर होगा। अगर डिफरेंट गवर्नमेंट की दिल्ली में सेंट्रल मैनेजमेंट है तो कोऑर्डिनेशन मुश्किल हो जाएगा। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, जैसे अभी करंट गवर्नमेंट डिफरेंट है और सेंट्रल गवर्नमेंट डिफरेंट है, दिल्ली में गवर्नमेंट डिफरेंट है और सेंट्रल गवर्नमेंट डिफरेंट है, तो सर इसमें प्रॉब्लम कोऑर्डिनेशन का प्रॉब्लम होगा। तो सर इसलिए ज़रूरी है कि लॉ एंड ऑर्डर के लिए दिल्ली पुलिस सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में। जैसे अभी मैंने नॉट सिक्योर सर, दिल्ली पुलिस ने काफ़ी मेजर्स लिए हैं इसके लिए, मोबाइल फोन्स में SOS फैसिलिटी, डायरेक्ट कॉलिंग की फैसिलिटी दी है, जो वुमेन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स हो तो आप उसको इमीडिएटली रजिस्टर कर सकते हैं। बट सर देर आर गैप्स जो हमें एडमिट करने होंगे, इसलिए ज़रूरी है सर हमें पब्लिक के साथ में अपना कोऑर्डिनेशन और कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करना होगा, क्योंकि सर लॉ एंड ऑर्डर और वुमेन सिक्योरिटी सर सिर्फ और सिर्फ पुलिस का ही काम नहीं है, कम्युनिटी को भी उसमें इन्वॉल्व होना होगा। तो सर अगर कम्युनिटी साथ देंगी और अगर कोई भी क्राइम्स होते हैं तो सर क्रिमिनल्स हमेशा पब्लिक का ही पार्ट होते हैं, तो सर हमें वो चीज़ समझनी होगी कि हम कैसे उसमें पब्लिक को इन्वॉल्वमेंट और पब्लिक का पार्टिसिपेशन रहती है जो पब्लिक के लोग। सर एक्चुअली इसका रीज़न ये है कि दिल्ली पुलिस की एक या ओवरऑल अगर हम हमारी कंट्री में पुलिस की एक इमेज देखें तो सर ऐसा लगता है कि वो पब्लिक के लिए नहीं है। पब्लिक को ऐसा लगता है कि अगर हम पुलिस की किसी भी तरीके से अगर कुछ चीज़ को रिपोर्ट करेंगे या उनकी किसी चीज़ में हेल्प करने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है कि हमारे ऊपर ही कोई हमारे लिए ही परेशानियाँ ना खड़ी हो जाए। तो सर इसके लिए ज़रूरी है कि पुलिस को जनता के अंदर फेथ रेज करना होगा और ऐसा हो कि नहीं सर फेयर नहीं सर फेथ उनको रेज करना होगा और ट्रस्ट एस्टेब्लिश करना होगा कि जनता बिना किसी डर से दिल्ली या किसी भी पुलिस को अपना पार्ट माने और उसमें फिर अपना सहयोग देने के लिए। ट्रस्ट डेफिसिट को दूर करने के लिए क्या करना चाहिए? सर ट्रस्ट डेफिसिट को दूर करने के लिए सर हमें कम्युनिकेट ही करना होगा पब्लिक के साथ में, पुलिस को सबसे पहले ये कम्युनिकेट करना होगा कि पुलिस फॉर इज फॉर देयर सर्विस, वो किसी भी तरीके से किसी भी नॉर्मल पब्लिक को प्रॉब्लम्स नहीं करेंगी। और जैसे दिल्ली पुलिस भी बोलती है कि आम जन में हमें विश्वास पैदा करना है और अपराधियों में डर पैदा करना है, तो सर यही जो फिलोसॉफी है पुलिस की वो हमें कम्युनिकेट करनी होगी बहुत ढंग से अच्छे इफेक्टिव मेजर। मोहल्ला कमेटीज में दिल्ली पुलिस के जो रिप्रेजेंटेशन है उसके बेसिस पे इंक्रीज कर उसमें पार्टिसिपेशन इंक्रीज किया जा सकता है। एक सर कॉन्सेप्ट है कम्युनिटी पुलिसिंग का, अगर हम उसके लिए अवेयरनेस लेकर आए तो शायद से सर वो भी हेल्पफुल होगा, क्योंकि पब्लिक शुड बी द ईयर एंड आई ऑफ द पुलिस। अगर आप सिस्टम इस तरह सर मेरा कम्युनिटी पुलिसिंग का आशय है कि हम किसी भी क्राइम को रोकने के लिए, क्राइम पर नजर रखने के लिए कम्युनिटी की हेल्प करें, कम्युनिटी की हेल्प करें। इन्फॉर्म तब आप कर पाओगे, वो आपके साथ तब आएगी जब उसको लगे जस्टिस हो रहा है।
जब उसको लग रहा है कि पुलिस के पास तो इन्वेस्टिगेशन के टेक्नोलॉजी नहीं है, दे आर नॉट टेक्निकल, वो तो डंडे से ही काम लेते हैं और उनके पास कोई और इंस्ट्रूमेंट नहीं जिससे पता चले, पॉलिटिशियन अलग से इंटरफेयर कर रहा है, तो कैसे कोई आदमी कम्युनिटी पुलिस में जाकर के पुलिस को मदद करेगा? सर ये प्रोग्रेसिव मेजर्स हैं जिनको ही हमें लेना होगा, ये ओवरनाइट चेंज नहीं होगा। अगर इंडिपेंडेंस 67 इयर्स तक तो क्या करना चाहिए? मान लीजिए ये एक समस्या है तो पुलिस कम्युनिटी पुलिसिंग को सक्सेसफुल बनाने के लिए क्या कर सकते हैं? सब कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करना होगा पुलिस का। बता दिया आपने, कम्युनिकेशन से नहीं आएगा आपके पास, जब तक उसको ये ना लगे कि आप जस्टिस कर सकते हो तब तक नहीं आएगा। टफ मेजर्स हमें लेने होंगे, अगर कोई भी इंसिडेंट लॉ एंड ऑर्डर के अगेंस्ट में होता है तो दिल्ली पुलिस को एक एग्जांपल सेट करना होगा। कैसे करेंगे? उसके पास मेथोडोलॉजी नहीं है, उसके फॉरेंसिक टीम्स नहीं है, उसके पास इन्वेस्टिगेशन का मेथड नहीं है, और अगर थोड़ा बहुत है भी कहीं तो पॉलिटिशियन इंटरफेयर करके कहता नहीं इसको छोड़ दो, कैसे करेगा? देर आर प्रॉब्लम्स, बट सर सिस्टम में हमें अगर किसी चीज़ को करना है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम तो आएगी। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन मेरा, आपने पहला नंबर दिया है इंजीनियरिंग स्टडी सर्विस, दूसरा रेवेन्यू सर्विस, इनकम टैक्स, तीसरा कस्टम्स, चौथा फॉरेन सर्विस, पांचवा पुलिस। तो दिस अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग चॉइस, डू यू हैव एनी आंसर व्हाई डू दिस इज सर? एक्चुअली ड्यू टू माई सम मेडिकल हिस्ट्री इन प्रीवियस ईयर्स आई डिड नॉट चूज इंडियन पुलिस सर्विस। सर एक्चुअली द फील्ड कैन नॉट बी रिमेन ब्लैंक। नो, योर फील्ड में नॉट सेलेक्टेड आएगा सर? एक्चुअली That was my mistake. अगर सर 6 years back I was diagnosed with blood cancer. So I got treatment in Tata Hospital, Mumbai. I'm now okay, but I do not feel much comfortable in physical strength that was demanded, that is being demanded by NHS. The tax terrorism, uncertainty in the tax policies. When government takes one particular decision regarding the tax policy, but in the latter course of time, government just amends it or just retrospectively make an amendment in it. Terrorism. So, it is more related with the. Functioning of the government, where government policies are not meant to promote the investment or to promote the business environment in the country, but to terrorize the business community by bringing unnecessary laws and like Vodafone case in previous years, that was the retrospective amendment made by the government. So दबाव डालना बाई टैक्स एडमिनिस्ट्रेटर इंस्पेक्टरेट। सर मतलब क्या अप्रोच मेरी रहनी चाहिए? जैसे अभी भी मेरा इंटरव्यू फर्स्ट टाइम इंग्लिश में स्टार्ट हुआ था, तो सर मेरे लिए क्या अप्रोच ठीक रहेगी कि आई शुड कंटिन्यू ऑन दैट कोर्स? और तो अगर बोर्ड ने नहीं देखा तो एकदम ब्लंटली नहीं कहना कि मैं इंग्लिश में नहीं देना, मैं दे सकता हूँ, बट बेटर मैं हिंदी में देता हूँ। मेरा ऑप्शन गिव द रीजनिंग ऑल्सो, इंग्लिश मैंने राइटिंग में क्यों दिया जैसे आपने हमें बताया, गिव द रीजनिंग, देन यू विल बी कंफर्टेबल। नहीं, आपका हिंदी में एक्सप्रेशन ज्यादा अच्छा है,
बट आप जो बात करते हैं ना लगातार कंटिन्यूटी का सांस थोड़ा चढ़ जाता है, दूसरी बोलते बोलते लगता है कि आप थोड़ा सा उसको आपको बोलने का जो स्टाइल है ना उसको कट शॉर्ट करते स्लो कर दीजिए, ऐसा नहीं कि लगातार एक बार बोले जाएंगे तो फिर आपको धारा प्रवाह की जरूरत नहीं है, बी कम्फर्टेबल और कॉजी तरीके से आप इससे जैसे बात कर रहे हैं नॉर्मली बात कर रहे हैं, ऐसा मत समझिए कि मैं क्वेश्चन आ गया तो आंसर देना ही देना है, ऐसा कुछ नहीं है, हो सकता नहीं भी आया आंसर तो जरूरी है और अभी ठीक है ट्राई बेस्ट कंपनी एक्ट के अमेंडमेंट वगैरह नहीं पूछे, बाकी चीजें हमने कॉमर्स से रिलेटेड नहीं पूछे, एक और मौक ले लेना थोड़ा ठीक है पढ़ो फिर एक बार मौक ले कॉन्फिडेंस की कमी अभी आपको थोड़ी सी लग रही है उसको कॉन्फिडेंस को गेन करो, कौन सा अटेम्प्ट है आपका थर्ड अटेम्प्ट है इंटरव्यू फर्स्ट है, सब्जेक्ट आएगा ना तब आप नहीं कॉन्फिडेंस करोगे, कॉन्फिडेंस कमी नहीं होगी, मेन चीज सब्जेक्ट नहीं आता उसमें रहता है तो रूरल बैकग्राउंड के लोगों को झूठ बोलना मैनिपुलेट करना नहीं आता, नहीं जानोगे तो आप सीधे या तो ना कर दो मत करो, झूठ मत बोलो और इधर उधर की बातें मत करो, नहीं आता तो नहीं आता, कोई जरूरी नहीं सब चीज सबको है। सर जैसे आपने दिल्ली पुलिस वाला क्वेश्चन पूछा था, उसमें क्या अप्रोच करनी चाहिए आंसर की कि अगर नहीं हो पा रहा है पॉलिटिकल प्रेशर्स हैं पावर्स नहीं है नहीं है पहले तो हम जो इन्वेस्टिगेशन को लॉ एंड ऑर्डर से अलग कर दें तो प्रेशर कम हो जाएगा, पॉलिटिकल प्रेशर कम हो जाएगा क्योंकि वो तो जजेस के अंदर में होती है इन्वेस्टिगेशन, एक काम प्रेशर कम हो जाएगा। अब बात आई कि एक जो इन्वेस्टिगेशन करते हैं उनकी टेक्निकल कैपेसिटी बढ़ाई जाए, ट्रेनिंग की जाए, कैपेसिटी बिल्डिंग की जाए, तो सही गलत आदमी को पकड़ के मारेंगे नहीं तो पब्लिक को कॉन्फिडेंस आएगा कि सही आदमी पकड़ने लगे, सही आदमी पकड़ने लगे तब पब्लिक आएगी आपके पास बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप। ओके थैंक यू। बीएचएल एक सर वो बीएचएल के लिए मतलब ये वाला जो इश्यू आपने बताया था कि एनटीपीसी ने ऑर्डर वापस ले लिया। हाँ इसमें तो क्या हुआ कि एनटीपीसी पहले बीएचएल जो था 250 मेगावाट के मल्टीपल्स में सारे इक्विपमेंट बनाता था टरबाइन वगैरह और एनटीपीसी भी उसी में थी, सडनली एनटीपीसी ने क्या किया 660 और 800 पे मूव कर लिया तो क्या बहुत सारे चाइनीज कंपनी जो थे ना वो उन्होंने ये अपॉर्चुनिटी ग्रैब कर ली और बीएचएल के बहुत सारे ऑर्डर जो थे एनटीपीसी ने कैंसिल कर दिए और 660 वाला बीएचएल बना भी नहीं पा रहा था तो वो अभी बीएचएल से वर्कआउट कर रहा है और बीएचएल ने अभी न्यूक्लियर पावर कॉर्पोरेशन के भी काफी सारे ऑर्डर लेने की उसमें कोशिश में वो लेगा तो प्रॉब्लम सॉल्व होगा, अभी क्या कि बीएचएल के पास ऑर्डर बहुत ही कम है। नहीं एनटीपीसी को जब चेक कर रही थी अगर कोऑर्डिनेशन होता तो बीएचयू को पहले पता चल जाता नहीं था रहे कोऑर्डिनेशन नहीं था अचानक एक्चुअली क्या हुआ था उन्होंने एक बार से यूएनपीपी का वो चलाया तो लास्ट में क्या हुआ अचानक से वो ओपन बिल्डिंग हुई थी यूएनपीपी की उसमें क्या हुआ कि वो 800 मेगावाट के मल्टीपल में था उसके टरबाइन जनरेटर सारे अलग थे जो कि बीएचयू के पास वो फैसिलिटीज ही नहीं थी, बीएचयू 250 पे वर्क करता था वो कर नहीं पाया बीएचयू, फिर अभी एनटीपीसी बीएचएल ने जॉइंट वेंचर भी बनाया था इसी के लिए बनाया था ताकि वो एनटीपीसी बीएचएल पावर प्रोजेक्ट फिर वो काम कर रहे हैं बीएचएल पे ज़्यादा अच्छे से पढ़ रहे हैं, बीएचएल पे न्यूज काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, देखते हैं कि न्यूक्लियर पावर जनरेशन में भी अगर हमें टर्बाइन और जनरेटर चाहिए तो बीएचएल ही फिर सप्लाई कर सकता है और कोई किसी की कैपेसिटी नहीं है, और जो चाइनीज कंपनी को एनटीपीसी ने ऑर्डर दिया ना उसमें क्या था कोल हैंडलिंग प्लांट्स बीएचएल बहुत अच्छा करता था वो भी ऑर्डर चाइनीज कंपनी पे दिया तो अभी जितने भी कोल हैंडलिंग प्लांट है उसमें प्रॉब्लम आने चालू होगी, लेकिन कोलवा वाला भी रिसेंटली बना था उसमें प्रॉब्लम नेक्स्ट कौन है इसलिए ठीक है ओके थैंक यू वेरी मच।